इसको भेजने बाबा ऐसी फोटो बनाते हैं। आओ देख रहा था। जा दिल्ली हाथ जाने की जरूरत ही नहीं है। क्या चाहिए सर? कौन सा वाला पसंद किया है? ये देख। वाले दिए ले लिए ले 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 और वो स्कूटी में ऐसे है। गाड़ी देख से मिल 10 लोग का नोट है। नहीं नहीं नॉट रिक्वायर्ड। अंदर चले जाओ। ढाई सौ दे देना मैम। मैम 250 मार्केट में मेरे को वापिस आके दे देना। लगाओगे कहाँ? नहीं लगाएंगे। खराब तो नहीं होगा। बाबू अंदर की तरफ। चलो हाउ मच? कितने दोगे? कितने दोगे? कितने दोगे बताओ? कहाँ रखोगे? दे दूँ? घर के पास। हाँ लास्ट बताओ क्या लोगे? यहीं पे फिर नीचे की बैठा पे।
हैं? देखिए कहाँ बॉक्स आ गई। चलो बेटू को तबीयत ठीक नहीं लग रहा है। कोई बात नहीं, चल रहा है, ये मनी प्लांट आर्टिफिशियल अच्छा लगता है।